जी व्यूअर्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप उर्दू की टाइपिंग किस तरह सीख सकते हैं एक हफ़्ता में 70 वर्ड पर मिनट। बहुत ही आसान है। तो उसकी मैं आपको तरीक़ाकार बताऊंगा, कौन से टूल्स आपने इस्तेमाल करने हैं और कौन सी टेक्निक आपने इसके ऊपर अप्लाई करनी है। देन आप किसी भी उर्दू के, अगर आपने किसी जूनियर क्लर्क में, डेटा एंट्री ऑपरेटर में या किसी कंप्यूटर ऑपरेटर की जॉब्स के लिए अप्लाई किया हुआ है, तो वहाँ पे आपके पास जो टाइपिंग स्पीड है वो मांगी होती है। तो आप उस टेस्ट को किस तरह इजीली आप पास कर सकते हैं, तो ये सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो उर्दू की टाइपिंग सीखने के लिए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आपके पास, ये मैं आपको जो एक कीबोर्ड की जो पिक्चर शेयर किया है आपको स्क्रीन पर, तो आप ये देख सकते हैं। तो इसका अगर आप स्क्रीनशॉट ले लें, इसको सबसे पहले आप इसको आपने प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के बाद आपने फर्स्ट डे में क्या करना है, सिर्फ आपने ये देख सकते हैं आपके पास ए लिखा हुआ है। ए का मतलब है कि अगर आपने अलिफ लिखना है तो आप ए प्रेस करेंगे। उसके आगे अलिफ मदा लिखा हुआ है, यानी आपने आम वर्ड लिखना है, उसके लिए आपने शिफ्ट के साथ ए लिखेंगे तो अलिफ मद आ आएगा। इसके बाद बे किस तरह आएगा वो आप देख सकते हैं, बी पे आएगा। उसके बाद अगर आपने लफ्ज़ पे लिखना है तो वो किस पे आएगा, आपका पी पे आएगा। तो इस तरह आपको ये एक टेबल मिल जाती है। इसका आप प्रिंट कर लें और वन बाय वन पूरा दिन, 1 या 2 दिन आप इसकी पूरे यानी एक एक डिजिट्स की आप प्रैक्टिस करें। यानी आप अलिफ की करें, अलमदा की करें, बे की। आप स्टार्ट में आप पैराग्राफ ना लिखें, क्योंकि जब आपकी इन वर्ड्स पे ग्रिप बन जाएगी देन आप पैराग्राफ की तरफ मूव करेंगे तो आपको मज़ा भी आएगा टाइपिंग का और आपकी टाइपिंग भी इम्प्रूव होगी। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, ये जो आपके पास टेबल आपको शो हो रही है, आपने वन बाय वन इसकी प्रैक्टिस करनी है। जब आपकी ये प्रैक्टिस हो जाए तो मैं आपको एक वेबसाइट बताता हूँ, 10 फास्ट फिंगर। तो ये आपके पास 10 फास्ट फिंगर आपके पास शो हो रही है वेबसाइट। आपने यहाँ पे 10 फास्ट फिंगर आपने यहाँ पे लिखना है और ये लिखने के बाद आपने टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक करना है। तो जब आप टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह की, आपके पास जो इंग्लिश की टाइपिंग है वो आपका टेस्ट जो है वो आपके पास शो हो रहा होगा। तो हमने, क्योंकि इसकी जो प्रैक्टिस है अभी इंग्लिश भी नहीं करनी है, हमारा जो फोकस है हमारा वो है उर्दू। तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है। तो यहाँ से आपने थोड़ा सा नीचे आपने स्क्रॉल करना है, यहाँ से आपको उर्दू शो होगी, आपके पास उर्दू शो हो रहा है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। तो जब आपकी वन बाय वन पैराग्राफ पे ग्रिप बन जाए तो आपने इस वेबसाइट पे जाके इसके पैराग्राफ की प्रैक्टिस करनी है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपने किस तरह करनी है। इस तरह आपने चेक करते जाना है और आपने इसकी प्रैक्टिस करते जाना है। आपको पूरा ये मिनट जो है आपको करके दिखाता हूँ। तो आपको, मेरी प्रैक्टिस भी इसी वेबसाइट पे हुई है। तो आप भी इस वेबसाइट पे जब आपका वन बाय वन हो जाए तो आप इस वेबसाइट पे आपको चाहिए, कोई मसला नहीं, अगर आपकी गलती हो भी रही है तो आप इसको स्किप कर दें। आपने जस्ट पैराग्राफ पे फोकस करना है। तो क्योंकि मैं अभी लेक्चर भी कर रहा हूँ, साथ में टाइपिंग भी कर रहा हूँ, तो मेरी जो टाइपिंग की स्पीड है वो कम आएगी, क्योंकि मेरा फोकस अभी जो है वो मेरी आई 49 वर्ड पर मिनट। तो ये मैं अगर इसका लेक्चर ना, मतलब ना अगर मैं लेक्चर दे रहा हूँ तो ये 70 से अबव आ रही होती है मेरी जो स्पीड है। तो आपने जस्ट, मैं समझाने चाह रहा था को आपने किस तरह आपने प्रैक्टिस करनी है। तो सबसे पहले आपने उसका जो कीबोर्ड है वो डाउनलोड करके आपने प्रिंट कर लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है, अपनी जो स्पीड है उसको आपने इसी जो आपके पास वेबसाइट है इसी पे जाके आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है। तो इसकी आपके पास स्टार्ट में आपके पास 20 आएगी, 10 आएगी, 15 आएगी। आपने डिसअपॉइंटेड नहीं होना, आपने इस पर तैयारी करते रहना है, करते रहना है। तो इंशाल्लाह आपकी जो, अगर हफ्ते या 1.5 हफ्ते बाद आप देखेंगे तो आपकी 60 से अबव आ रही होगी। तो आप इस तरह, क्योंकि रिक्वायरमेंट जो होती है डिफरेंट टेस्ट की, किसी में 30 मांगी होती है उर्दू की, किसी में 25 होती है,
अगर फॉल्टी भी हो तो आप इजीली प्रैक्टिस करके आप इसको मतलब जो आपकी वैकेंसी है जिसके लिए आप अप्लाई किया हुआ है आप वो वैकेंसी को गेन कर सकते हैं। इसके अलावा आप किसी भी मतलब मैं आपको बता देता हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप MS वर्ड में मतलब करना चाहते हैं तो आप इस तरह भी कोई एक डमी पैराग्राफ आप पहले लिख लें। ये लिखने के बाद आपने क्या करना है कि इसको लिखे हुए को दोबारा अगर आप टाइप कर लें तो इससे भी आपकी जो है प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छी हो जाती है कि आपके पास ऊपर पैराग्राफ लिखा हो और साथ साथ आप क्या करते जाएं, यहाँ पे आप टाइप करते जाएं। तो ये आपके पास थर्ड मतलब ऑप्शन है कि सबसे पहले आपने मैंने बताया कि आप उसे डाउनलोड करें जो आपकी पिक्चर है, उसके बाद आप उसकी वेबसाइट पे जाएं और वो वेबसाइट के जो टेस्ट हैं वो आप करें। ये आपके पास थर्ड है ऑप्शन। जब आपके पास वहाँ भी प्रैक्टिस अच्छी हो जाए तो वहाँ से फिर यहाँ पे आप मूव कर जाएं। तो इस तरह आप कर सकते हैं। ये भी आपकी इससे भी आपकी जो प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छी हो जाएगी, आपकी जो ड्राफ्टिंग है उर्दू की वो भी बेहतर हो जाएगी। तो इस तरह आप अपनी जो उर्दू है वो इसको आप बहुत अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हैं।